बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से तेज़ ठंडी हवाएं, बारिशें और बर्फ़बारी का इम्कान। कहाँ कहाँ पर, इसके मतलब बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मगरबी हवाओं का एक और नया सिलसिला कल रात से मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होगा, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा में तेज़ ठंडी हवाओं और गरज चमक के साथ बारिशों और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। आने वाला सिस्टम सिर्फ महदूद इलाकों में बारिश का बाइस बनेगा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से कोटली, बाग, कालाबाग, मुजफ्फराबाद, गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, चिल्लास, नारौन, कागौन, हज़ारा, हुंजा, चित्राल, दीर, सवात, कालौम, मंदियान, बाबू सरटाप, पारा चिन्नार, मकीन, मीरानी शाह, योब, चमन, ज़ियारत में तेज़ ठंडी हवाओं और गरज चमक के साथ कहीं हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। नोट फरमा लें, मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर बरकरार रहने की तवक्को है। जनवरी के पहले हफ्ते के दौरान ज़बरदस्त बारिशों के इम्कानात में मज़ीद इजाफा देखने को मिल रही है, जिसकी हतमी अपडेट हम आपको बाद में शेयर करेंगे। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।